नमस्कार, आप देख रहे हैं संभाग पोस्ट न्यूज। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। इंदौर चिड़ियाघर में नए साल में मादा भालू ने 2 बच्चों को जन्म दिया है, जिसके बाद चिड़ियाघर में भालुओं की संख्या 4 से बढ़कर 6 हो गई है। एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत भालुओं के कुनबे को अन्य शहर के चिड़ियाघर में भेजा जाएगा। इंदौर स्थित जू यानी कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय में करीब 700 से अधिक वन्य प्राणी हैं, जिसमें कई प्राणी शामिल हैं। जहां भालुओं के कुनबे में अभी तक 4 भालू शामिल थे, जहां मादा भालू प्रभा ने 2 नन्हे बच्चों को जन्म दिया है। दोनों ही बच्चे स्वस्थ हैं और अपनी मां की पीठ पर बैठकर आसपास का माहौल समझ रहे हैं। मादा भालू ने दोनों बच्चों को नर भालुओं से दूर करने के लिए उन्हें अपनी पीठ पर बैठाया और घुमा रही हैं। चिड़ियाघर प्रभारी डॉक्टर उत्तम यादव ने जानकारी देते हुए बताया कि मादा भालू ने 2 शावकों को जन्म दिया, जो पूरी तरह से स्वस्थ है और अपनी मां के साथ आसपास के माहौल को समझ रहे हैं। नर भालुओं द्वारा नए मेहमानों को एकदम से ग्रुप में शामिल नहीं किया जाता, लिहाजा मादा भालू उन्हें पीठ पर लेकर नर भालुओं से दूरी बनाए हुए है। दोनों के जेंडर अभी तक पता नहीं चल पाए हैं, क्योंकि बच्चों की सुरक्षा के चलते बच्चों के पास जाना खतरनाक हो सकता है। आने वाले दिनों में बच्चों का जेंडर देखा जाएगा और एनिमल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत अन्य चिड़ियाघरों में इन्हें भेजा जा सकता है। निश्चित रूप से हमारे जू के लिए खुशखबरी है और नए साल का तोहफा भी इसको बोल सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से हम लोगों ने एनिमल्स को रखने के जो हम लोगों ने स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट दिया है, जिस तरह से उनका डाइट शेड्यूल रखा है, जिस तरह से उनका वैक्सीनेशन ड्यूरिंग हम लोग टाइम टू टाइम करते थे और एक स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट देना इन्वेस्टमेंट के साथ साथ, वो उसी की रिजल्ट है कि बच्चा बर्थ हुआ है भालू में। और जो पहले भी हमारे पास 4 थे, अब 6 हो गए। और निश्चित रूप से जो हमारे जो एक्सचेंज प्रोग्राम होते हैं उसमें कहीं ना कहीं हमारे लिए लाभदायी सिद्ध होगा, क्योंकि एक्सचेंज प्रोग्राम में जो दूसरे जू की डिमांड रहेगी उसको हम लोग कहीं ना कहीं फुलफिल कर पाएंगे और कुछ नए एनिमल्स जिसकी दर्शकों में डिमांड रहती है वो लेके आएंगे। सर, माँ और बच्चों की कैसे केयर की जाती है, अभी क्या स्थिति है? बच्चे बिल्कुल स्वस्थ हैं, दोनों बच्चे अच्छे स्वस्थ हैं, मदर भी स्वस्थ है। डाइट में हम लोगों ने थोड़ा सा फेरबदल जरूर किया, उसमें हनी की क्वांटिटी हम लोग अब बढ़ाने जा रहे हैं। साथ ही साथ उसको जो मिनरल्स विटामिन जो देना चाहिए एक्स्ट्रा, वो भी हम लोग दे रहे हैं, ताकि मदर को मिल्किंग प्रॉपर और बच्चों की फीडिंग प्रॉपर होती रहे।